हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॉइस किचन। जैसे कि विंटर स्टार्ट हो गया है तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ विंटर स्पेशल ड्राई फ्रूट के लड्डू, जिसको हम गुड़ से बनाएंगे। बहुत ही हेल्दी होते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आप ब्रेकफास्ट में इसको खा सकते हैं या इवनिंग में टी टाइम में आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया और डिलीशियस से लग रहे हैं ये, और बनाना इसको बहुत ही आसान है। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी जिससे आप बहुत कम गुड़ के साथ इसको बना सकते हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट आप अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी ले सकते हैं। मैंने लिया है काजू, बादाम, नारियल, पिस्ता, किशमिश, और इसको मैंने मोटा मोटा काट लिया है। और अब ली मैंने कढ़ाई, और यहाँ पे मैंने डाल दिया है घी। घी जैसे ही मेल्ट होता है हम अपने ड्राई फ्रूट जो हैं इसमें रोस्ट कर लेंगे। हमें ड्राई फ्रूट्स को ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा क्रंची होने तक इन्हें रोस्ट करना है, ताकि इसका हमें क्रंची क्रंची सा फ्लेवर मिल सके। तो यहाँ सबसे पहले मैं बादाम को फ्राई कर रही हूँ। तो 1 से 2 मिनट ही लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है कोई भी ड्राई फ्रूट रोस्ट करने में। तो यहाँ पे देखिए बादाम हमारा हो चुका है, हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। और बादाम निकालने के बाद मैं इसके अंदर डाल दूंगी अपना नारियल, काजू। नारियल काजू को मैं दोनों को इकट्ठा ही डाल रही हूँ। और इसको भी बस हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। और जो पिस्ता है और किशमिश है इसको मैं कच्चा ही डालूंगी, इनको मैं रोस्ट नहीं करूँगी। तो बस अच्छे से इसको रोस्ट कर लेंगे जब तक कि जो हमारा नारियल है इसका कलर हल्का सा सुनहरा नहीं हो जाता। तो ये देखिए हमारा जो नारियल है अच्छे से रोस्ट हो चुका है, इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। तो बस इसे भी हम निकाल लेंगे। तो ये सारे ड्राई फ्रूट मैंने निकाल लिए, और ये जो पिस्ता और किशमिश था ये भी मैंने इसी के अंदर ऐड कर दिया है। और अब हम चलते हैं इसकी चाशनी बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने आधा कटोरी लिया है पानी, और 1 कटोरी मैंने इसके अंदर डाला है गुड़। तो आप सोच रहे होंगे कि 1 कटोरी गुड़ से इतने सारे ड्राई फ्रूट कैसे कवर होंगे, तो वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि इस गुड़ को हम किस तरीके से एक ट्रिक के साथ फ्लफी बनाएंगे, और जिससे हमारे सारे ड्राई फ्रूट इसमें कवर हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। इसके अंदर मैंने डाल दी है 3 से 4 चम्मच चीनी। अगर आप चाहें तो डालिए, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है, और बस इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है, जैसे कि मतलब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो ये देखिए गुड़ हमारा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, और स्पैचुला पे इसकी एक लेयर आ रही है। और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इसकी एक तार सी बन रही है। और बस अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद, और इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़ा सा इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। और इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी, और इसके साथ साथ मैं इसके अंदर डालूंगी 2 पिंच सोडा, जो मीठा सोडा होता है ना खाने वाला, जिसको हम चने फुलाने के लिए भी यूज़ करते हैं, बस वही। तो 2 पिंच डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। और सोडा डालने के बाद मैं दिखाती हूँ इसका कलर कितनी जल्दी चेंज हो जाएगा और ये फ्लफी हो जाएगा। ये देखिए, देखा आपने सोडे का मैजिक। तो हमारा गुड़ जो है बिल्कुल अच्छे से फ्लफी हो गया है। देखिए झाग झाग इसमें आ गया है। गैस का फ्लेम मैंने बंद ही रखा हुआ है। और अब हम जो हमारे ड्राई फ्रूट थे इसके अंदर ऐड कर देंगे, और बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम हम इसका बंद ही रखेंगे। अब हमें गैस ऑन नहीं करना है, बस इसी तरीके से इसको हम ठंडा कर लेंगे। और जैसे जैसे ये ठंडा होगा, ये अभी लिक्विड ही लग रहा है आपको, और जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये गाढ़ा होता जाएगा, और उसके बाद हम इसके लड्डू बांधेंगे।
तो बस इसी तरीके से चलाते हुए मैं इसको ठंडा कर रही हूँ। आप चाहें तो पंखे के नीचे भी रख सकते हैं इसको। तो ये देखिए गुड़ हमारा ऑलमोस्ट ठंडा हो चुका है। अब हम इसके लड्डू बांध लेते हैं। तो हाथों पे थोड़ा सा पानी या फिर आप घी लगा के इसके लड्डू बांध सकते हैं इजीली। मैंने यहाँ पे पानी लगाया है, इससे बहुत इजीली बन जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से जितने बड़े या छोटे आपको चाहिए आप साइज बना सकते हैं। तो बस रेडी है हमारे ड्राई फ्रूट के वेरी हेल्दी एंड डिलीशियस से लड्डू। मैं एक और आपको बना के दिखाती हूँ, ये देखिए। तो इस विंटर ज़रूर बनाइएगा, अपनी फैमिली को भी खिलाइएगा। और ब्रेकफास्ट में आप दूध के साथ 1 या 2 लड्डू खा लें तो आपका ब्रेकफास्ट ऐसा हैवी सा आपको लगेगा कि और कुछ खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बस रेडी है हमारे ड्राई फ्रूट के वेरी डिलीशियस और हेल्दी लड्डू। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियोस को एंजॉय करते रहिए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।